नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल वॉक अलोन स्टडीज़ के ऊपर। तो दोस्तों, आज 12 जनवरी 2022 को हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा एक नोटिस निकाला गया है। इसमें पोस्ट कोड 817 के लिए नया रीशेड्यूल जारी किया गया है टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। तो जो 27 तारीख को टेस्ट होना था टाइपिंग टेस्ट, अब उसकी नई डेट है 1 फरवरी 2022, और जिनका 28 को था उनकी 2 तारीख, 31 वालों की 3 तारीख और 1 नवंबर 2021 वालों को 4/2/2022। और इसी तरह से ये टोटल टाइपिंग टेस्ट जो है ये 18/9/2021 तक होना था, और जो अभी फ़िलहाल होगा वो 24 फरवरी 2022 तक चलेगा। तो दोस्तों, ये थी एक महत्वपूर्ण जानकारी जो JOA 817 वालों के लिए एक अच्छी खबर है। तो इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद।